सबसे प्यारी कविता है, शमशेर बहादुर सिंह की लिखी हुई कविता है और इसका शीर्षक है टूटी हुई बिखरी हुई। टूटी हुई बिखरी हुई चाय की दली हुई पाँव के नीचे पत्तियाँ, मेरी कविता। बाल झड़े हुए, मैल से रूखे गिरे हुए, गर्दन से फिर भी चिपके, कुछ ऐसी मेरी खाल, मुझसे अलग सी मिट्टी में मिली सी। दोपहर बाद की धूप छाँव में खड़ी इंतज़ार की ठेले गाड़ियाँ, जैसे मेरी पसलियाँ। खाली बोरे सूजों से रफू किए जा रहे हैं, जो मेरी आँखों का सूनापन है। ठंड भी एक मुस्कुराहट लिए हुए है, जो कि मेरी दोस्त है। कबूतरों ने एक गज़ल गुनगुनाई, मैं समझ न सका रदीफ़ काफ़िए क्या थे। इतना खफीफ, इतना हल्का, इतना मीठा उनका दर्द था। आसमान में गंगा की रेत आईने की तरह हिल रही है, मैं उसी में कीचड़ की तरह सो रहा हूँ और चमक रहा हूँ कहीं न जाने कहाँ। मेरी बांसुरी है एक नाव की पतवार, जिसके स्वर गीले हो गए हैं। छप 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 मेरा हृदय कर रहा है, छप छप छप। वह पैदा हुआ है जो मेरी मृत्यु को संवारने वाला है। वह दुकान मैंने खोली है जहाँ पॉइजन का लेबल लिए हुए दवाइयाँ हंसती हैं। उनके इंजेक्शन की चिकोटियों में बड़ा प्रेम है। वह मुझ पर हंस रही है जो मेरे होठों पर एक तलुए के बल खड़ी है, मगर उसके बाल मेरी पीठ के नीचे दबे हुए हैं और मेरी पीठ को समय के बारीक तारों की तरह खुरच रहे हैं। उसके एक चुंबन की स्पष्ट परछाई मुहर बनकर उसके तलुओं के ठप्पों से मेरे मुंह को कुचल रही है। उसका सीना मुझको पीस कर बराबर कर चुका है। मुझको प्यास के पहाड़ों पर लिटा दो, जहां मैं झरनों की तरह तड़प रहा हूं। मुझको सूरज की किरणों में जलने दो, ताकि उसकी आंच और लपट में तुम फव्वारे की तरह नाचो। मुझको जंगली फूलों की तरह ओस से टपकने दो, ताकि उसकी दबी हुई खुशबू से अपने पलकों की उनींदी जलन को तुम भिगो सको, अगर मुमकिन है तो। हाँ, तुम मुझसे बोलो, जैसे मेरे दरवाजे की शर्माती चूलें सवाल करती हैं बार बार मेरे दिल के अनगिनत कमरों से। हाँ, तुम मुझसे प्रेम करो, जैसे मछलियाँ लहरों से करती हैं, जिसमें वह फंसने नहीं आती। जैसे हवाएं मेरे सीने से करती हैं, जिसको वह गहराई तक दबा नहीं पाती। हाँ, तुम मुझसे प्रेम करो, जैसे मैं तुमसे करता हूँ। आईनों रोशनाई में घुल जाओ और आसमान में मुझे लिखो और मुझे पढ़ो। आईनों मुस्कुराओ और मुझे मार डालो। आईनों मैं तुम्हारी ज़िंदगी हूँ। एक फूल उषा की खिलखिलाहट पहनकर रात का गड़ता हुआ काला कंबल उतारता हुआ मुझसे लिपट गया। उसमें कांटे नहीं थे, सिर्फ एक बहुत काली, बहुत लंबी जुल्फ़ थी, जो ज़मीन तक साया किए हुए थी, जहाँ मेरे पाँव खो गए थे। वह गुल मोतियों को चबाता हुआ, सितारों को अपनी कनखियों में घुलाता हुआ मुझ पर एक जिंदा इत्रपाश बनकर बरस पड़ा। और तब मैंने देखा कि मैं सिर्फ़ एक सांस हूँ, जो उसकी बूंदों में बस गई है, जो तुम्हारे सीनों में फांस की तरह ख्वाब में अटकती होगी, बुरी तरह खटकती होगी। मैं उसके पाँवों पर कोई सजदा न बन सका, क्योंकि मेरे झुकते न झुकते उसके पाँवों की दिशा मेरी आँखों को लेकर खो गई थी। जब तुम मुझे मिले, एक खुला फटा हुआ लिफाफा तुम्हारे हाथ आया। तुमने उसे बहुत उल्टा पलटा, उसमें कुछ न था। तुमने उसे फेंक दिया, तभी जाकर मैं नीचे पड़ा हुआ तुम्हें मैं लगा। तुम उसे उठाने के लिए झुके भी, पर फिर कुछ सोचकर मुझे वहीं छोड़ दिया। मैं तुमसे यूं ही मिल गया था। मेरी याददाश्त को तुमने गुनहगार बनाया और उसका सूद बहुत बढ़ाकर मुझसे वसूल किया। और जब मैंने कहा अगले जन्म में, मैं इस तरह मुस्कुराया जैसे शाम के पानी में गमगीन पहाड़ मुस्कुराते हैं। मेरी कविता की तुमने खूब दाद दी। मैंने समझा तुम अपनी ही बातें सुना रहे हो। तुमने मेरी कविता की खूब दाद दी। तुमने मुझे जिस रंग में लपेटा, मैं लिपटता चला गया, और जब लपेट ना खुले तुमने मुझे जला दिया। जलते हुए को भी तुम देखते रहे और वह मुझे अच्छा लगता रहा।
एक खुशबू जो मेरी पलकों में इशारों की तरह बस गई है, जैसे तुम्हारे नाम की नन्ही सी स्पेलिंग हो, छोटी सी प्यारी सी तिरछी स्पेलिंग। आह, तुम्हारे दांत से जो दूब के तिनके की नोक उस पिकनिक में चिपकी रह गई थी, आज तक मेरी नींद में गड़ती है। अगर मुझे किसी से ईर्ष्या होती तो मैं दूसरा जन्म बार बार हर घंटे लेते जाता, और मैं तो जैसे इसी शरीर से अमर हूँ तुम्हारी बरकत। बहुत से तीर, बहुत सी नावें, बहुत से पर इधर उड़ते हुए आए, घूमते हुए गुजर गए मुझको लिए, सब के सब तुमने समझा कि उनमें तुम थे। नहीं नहीं नहीं, उसमें कोई न था, सिर्फ बीती हुई अनहोनी और होनी की उदास रंगीनियाँ थीं फ़कत। थैंक यू।